हेलो पेरेंट्स, आपका क्वेश्चन है मेरी बेबी की खर खर की आवाज़ आ रही है, गले से और खांसी और सर्दी हो गया है, पेट भी बहुत टाइट होता है, उसे ठीक से वो फ्रेश भी नहीं हो पा रहा, बहुत ज़्यादा रोता है। क्या करें, कौन से घरेलू उपाय अपनाएं? देखिए, यदि बच्चे की खर खर की आवाज़ आ रही है, सर्दी खांसी हो गई है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको मस्टर्ड ऑयल गरम करना है, उसमें अजवाइन और आप लहसुन की कलियां डाल लें, उस तेल को गरम कर लें, उस तेल से बच्चे की चेस्ट की मसाज करें। इससे बच्चे को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल जाएगा। आप थोड़ा सा चुटकी भर जायफल घिसकर आप अपने बच्चे को दे सकती हैं। अगर ये आपका बच्चा 6 मंथ से छोटा है तब आप उसको एक्सटर्नल यानी उसके जो बाहरी पार्ट हैं वहाँ पर आप जायफल इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे के माथे पे लगा दें, बच्चे के गले पे लगा दें। यदि 6 मंथ से बड़ा है तो ऐसे बच्चे को आप थोड़ा सा जायफल घिस के दे सकती हैं। 0.5 ml के बराबर आप अपने बच्चे को जायफल घिस के दे सकती हैं। ज़्यादा नहीं देना, चुटकी भर ही देना है, ठीक है। और जो मैंने आपको बताया तेल को गरम करके उसकी मसाज बच्चे की जितनी अच्छे से करोगे तलवे पर, छाती पर, पीठ पर, तो बच्चे का कफ निकल जाएगा और सर्दी में भी बच्चे को राहत मिलेगी। तो डियर मॉमीज़, आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लेकर आती रहूँगी।